आज मेरे पास पूरे 1500 रुपए का पार्सल है जिसकी अनबॉक्सिंग करना है और आपको तो पता ही होगा कि इसके अंदर क्या निकलने वाला है। तो खटाखट से हमारी मम्मी जी इस पार्सल को ओपन करती है जिसके अंदर से भाई आप भी देख के बताओ क्या हो सकता है। तो उसके अंदर पूरे एक स्नैक और उसी का एग निकलता है। तो स्नैक तो ये हाथ में है बट इसका एग गोल दिखाई दे रहा है, मतलब कहीं पर है नहीं है। तो वो भी मैं निकाल लेता हूँ और ये रहा इसका एग जिसको हम चलाने के लिए यूज करने वाले हैं, मतलब ये रिमोट और वो सांप जो है रिमोट कंट्रोल है। तो ये कुछ इस तरह चलता है। इसकी और भी वीडियो देखना है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।